क्या गाइस आपको पता है दुनिया की सबसे पुरानी मोटर बाइक कंपनी कौन सी है? जब आप भी इंडिया से हो तो इस शॉट को एक लाइक और एक सब्सक्राइब कर देना। तो दुनिया की सबसे पुरानी मोटर बाइक कंपनी रॉयल एनफील्ड है। दुनिया की सबसे पुरानी बाइक बनाने वाली कंपनी है जो आज तक मार्केट में चल रही है। रॉयल एनफील्ड की पहली मोटरसाइकिल सन 1901 में आई थी। ये ब्रांड आज भी मार्केट में मजबूती है। सिर्फ साल 2019 में 9,26,000 बाइक रॉयल एनफील्ड ने बेची थी, जिसमें से बुलेट सबसे ज़्यादा बेची है। क्या ये वीडियो आपको पसंद आई तो इस शॉट को एक लाइक और एक सब्सक्राइब कर देना।